हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। डेली मेडिसिन ब्लॉग चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं कासामृत हर्बल कफ सिरप के बारे में, जिसको बैद्यनाथ कंपनी बनाती है, जिसका अभी मार्केट प्राइस है 105 रुपया। ये कफ सिरप आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सिरप यूजेज की। तो इसको जो है पुरानी व कठिन खांसी, हँफनी और दम्मा से राहत दिलाने में इसका उपयोग किया जाता है। दूसरा है कि इसका खराश युक्त सूखा खांसी या फिर जमा हुआ कफ को गला से निकालने में इसका प्रयोग किया जाता है। या फिर तीसरा में जो है कि इसका श्वसन प्रणाली के दोष दूर कर आराम, यानी कि अगर आपकी गला का नली में कोई जमा हुआ कफ है, वो नहीं निकल रहा है, जिसकी वजह से आपको हाँफ हो जा रहा है, कफ हो जा रहा है, तो उस सब चीज़ों को ठीक करने के लिए सिर्फ बहुत ही बढ़िया यूज़ किया जाता है। इसमें जो अडल्ट का डोज़ है वो 10 ml सुबह 10 ml शाम है, और बच्चा का जो डोज़ है 5 ml सुबह 5 ml शाम है।